नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं डॉक्टर केतन शाह वन डिजीज़ वन रेमेडी में आपका स्वागत कर रहा हूं। दोस्तों, अभी ठंडी की मौसम शुरू होने वाली है। मॉनसून चला गया, अब विंटर आने वाला है। विंटर में क्या होता है, जो ठंडी हवा लगती है हमारे नाक से या हमारे मुंह से, ठंडी हवा अंदर जाती है, उसकी वजह से थ्रोट में इरिटेशन होता है और एक इरिटेशन की वजह से खांसी शुरू हो जाती है। गले में कुछ इरिटेशन होता है और उसकी वजह से जो खांसी शुरू होती है, उसके लिए मैं जो दवाई यूज़ कर रहा हूँ वो आपको बता रहा हूँ। ये खांसी सिर्फ ठंडी हवा से ही ज़्यादातर होती है और पेशेंट क्या करता है कि अपने मुंह को, अपने नाक को कवर कर देता है और वो कवर कर देता है, उसकी वजह से जो हवा जाती है अंदर वो गर्म हो जाती है और गर्म हो जाने की वजह से उसको राहत मिलती है, वो खांसी नहीं आती है। तो ठंडी हवा की वजह से खांसी और मुंह कवर करने से आराम और ज़्यादातर सूखी खांसी, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ जो दवाई रूमेक्स 30। रूमेक्स 30 पोटेंसी में 3 गोली 3 बार लेने से जो ठंडी हवा से खांसी होती है उसमें आराम होता है। और एक बात बताऊं कि जो हम रूम चेंज करते हैं, ठंडे रूम में से बाहर गर्म रूम में गए या तो गर्म रूम में से ठंडे रूम में आए, तो इतना भी जो टेम्परेचर चेंज होता है उसकी वजह से भी जो खांसी आती है उसमें भी आप रिमैक्स यूज़ कर सकते हो। मेरी प्रैक्टिस में मैं बहुत अच्छे से ज़्यादातर रिमैक्स यूज़ करता हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। थैंक यू वेरी मच।